Hello friends, today I am show you how 5-star properties wash their clothes. So चलो देखते हैं। ये लिनन अभी वॉश होने के लिए जाने वाला है। अभी यहाँ पे पड़ा है, थोड़े देर में यहाँ से जाएगा अभी। और ये है स्पा टॉवल जो अभी वॉश हुआ नहीं, ये भी जाने वाला है। और जितने भी हैं सब ये अभी डर्टी लिनन है। ये लॉन्ड्री, और जैसे कि ये देख रहे हो, ये है गेस्ट लॉन्ड्री, गेस्ट का लॉन्ड्री आया हुआ है। और इस पर सारे मेंशन होते हैं, जो भी गेस्ट के लॉन्ड्री आते हैं वो सारे इस पर मेंशन होते हैं। और ये है वॉशिंग मशीन होटल्स की, इसमें अभी वॉश हो रही है। और ये दूसरी मशीन है। और इसमें जब वॉश होने के बाद जब पूरा तरह से वॉश हो जाती है तो फिर इसमें से आती है इसमें हेयर ड्रायर। तो दिखाते हैं खोल के इसको। ये वॉश हो गई है और इसमें ड्राई हो रही है। और ये है छोटी ड्रायर, स्मॉल मतलब क्वांटिटी इसका ज़्यादा नहीं है। ये यहाँ से स्टार्ट होती है। और ये जितने हैं ये सारे अभी फ्रेश होने बाकी हैं। और ये है स्टीम आ रहे हैं, ये इधर से स्टीम आता है। इधर आपको दिखाते हैं मैं पानी, इधर पानी है और इधर से पाइप के थ्रू ये में भी आता है। ये देखो स्टीम। और ये जितना भी है ये सब आयरन हो चुकी है। तो अब दिखाते हैं लिनन रूम, जहाँ पे जो स्टोर होता है, जितने भी लिनन रहते हैं वो जितने भी लिनन हैं वो यहाँ पे आके स्टोर होते हैं। तो देख सकते हो ये है लिनन रूम। यहाँ पे जितना भी टेबल क्लॉथ्स और चेयर क्लॉथ्स जितने भी हैं यहाँ पे रहेंगे। ये थोड़ा भी गंदा है अभी। और अब मैं आपको दिखाता हूँ यूनिफॉर्म रूम, जहाँ पे जो भी आयरन वगैरह हो जाता है वो यहाँ पे जाके रखते हैं सर। खोलते हैं इसे। यहाँ पे जितने भी टाइल्स है यहाँ पे रखाएंगे। और यहाँ पे जितने भी स्टाफ के जो भी कपड़े हैं सब यहाँ पे रहेंगे। और यहाँ पे नंबरिंग सिस्टम है, जिसका जो नंबर होगा वो वही क्लॉथ लेगा अपना। ये नहीं कि जिसका जो मन हुआ वो ले लिया। जैसे कि आपको मैं दिखाता हूँ, सपोज डेट ये 17 नंबर है, वो जिसका होगा वो 17 नंबर अपने लेगा। शर्ट पे यहाँ पे रहते हैं, जैसे कि ये हुआ 75 नंबर, ये जिसका है वो उसी वही लेगा 75 नंबर। जितने भी क्लॉथ्स है ये सारे वॉश हो चुके हैं। ये सारे जो कपड़े देख रहे हैं वो सारे के सारे स्टाफ के हैं। तो बस इतना ही है। Thank you friends. So this is my first video on YouTube, so please support me. If you like this video, then please
please like, share and subscribe my channel. Thank you.